दोस्तों ये प्लम्बर यहाँ पर पाइप को ठीक कर रहा होता है कि पीछे से एक लड़की इस बंदे की मशीन को उठा लेती है और ये लड़की इस बड़े से पाइप में छिपी होती है और जब इस बंदे को इस मशीन की जरूरत होती है तो ये इधर उधर अपनी मशीन को खोजता है, पर तभी ये लड़की धीरे से इस मशीन को वापस यहाँ पर रख देती है और जब ये बंदा वापस पीछे की ओर मुड़ता है तो इस मशीन को देखकर चौंक जाता है, पर फिर से ये इसे इग्नोर कर अपने काम में लग जाता है कि तभी ये लड़की इसका इंच टेप उठा लेती है और इस दीवार से चिपक जाती है। फिर इस बंदे को इस टेप की जरूरत पड़ती है, पर ये देखता है कि ये टेप तो यहाँ पर नहीं होता है, तो फिर ये बंदा हैरान हो जाता है और यहाँ से परेशान होकर चला जाता है।